Hey, welcome back to our channel. In today's video, I want to tell you how to fix Bluetooth problem. Bluetooth डिवाइस कनेक्ट नहीं हो रहा है या तो कनेक्ट हो रहा है, एक साइड में साउंड नहीं आ रहा है। इस तरह का हर एक ब्लूटूथ रिलेटेड प्रॉब्लम को अब हमारे वीडियो देखकर सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, इन सभी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले आप अपना डिवाइस को एक बार रीस्टार्ट कीजिए। रीस्टार्ट का मतलब है फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके वापस ऑन कर लेना। ज़्यादातर समय मोबाइल रीस्टार्ट करने से 90% ब्लूटूथ रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तो सबसे पहले आप अपना डिवाइस को एक बार रीस्टार्ट करके देखिए। रीस्टार्ट करने से अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर नहीं हुआ है तो आप सेकंड स्टेप फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके दो ईयरबड्स में से एक में साउंड नहीं आते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि ये फ़ोन का प्रॉब्लम नहीं है, ये ईयरपॉड डिवाइस का प्रॉब्लम है। इसको ठीक करने के लिए दो ईयरपॉड डिवाइस को एक बार रीसेट करना पड़ेगा। सबके पास अलग अलग कंपनी का ईयरबड्स होते हैं। आपका ईयरबड रीसेट करने के लिए यूट्यूब पर उस डिवाइस का मॉडल नंबर सर्च कीजिए, आपको ईयरपॉड रीसेट का वीडियो मिल जाएगा। एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में ब्लूटूथ ईयरबड्स कनेक्ट करने से पहले रीसेट करना होता है, नहीं तो पेयरिंग प्रॉब्लम होगा और एक साइड में साउंड नहीं आएगा। जब भी आप फर्स्ट टाइम कनेक्ट करेंगे, पेयरिंग मोड एक्टिवेट करना ना भूलें। स्टेप नंबर 3, अगर फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम है तो अपना ब्लूटूथ सेटिंग्स को एक बार रीसेट कर सकते हैं। अब फ़ोन सेटिंग्स ओपन कीजिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद यहाँ सर्च बार पे फाइंड करेंगे रीसेट नेटवर्क। अब इस इंस्ट्रक्शन पर क्लिक करते ही सीधे रीसेट ऑप्शन में चले जाएंगे। ब्लूटूथ रीसेट करने से पहले मैं आपको बता दूँ, सेव किया हुआ वाईफाई नेटवर्क, ब्लूटूथ सेटिंग्स और मोबाइल नेटवर्क भी रीसेट हो जाएगा, लेकिन आपके फ़ोन पर जितने सारे डेटा था वो सेफ रहेगा। यहाँ रीसेट नेटवर्क पर टैप करते ही ब्लूटूथ सेटिंग रीसेट होना शुरू हो गया है। नेटवर्क रीसेट कम्प्लीट। अब फ़ोन सेटिंग्स ओपन करके ब्लूटूथ में जाइए। इसके बाद अपना ब्लूटूथ रीसेट टर्न ऑन करके पेयरिंग मोड एक्टिवेट कीजिए। कुछ देर बाद अवेलेबल डिवाइस के नीचे डिवाइस का नेम दिखाई देगा, फिर यहाँ से पेयरिंग कर सकते हैं। ब्लूटूथ डिवाइस में कितना बैटरी अवेलेबल है उसका परसेंटेज लेवल इधर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, बेसिकली इन सारे प्रोसेस को फॉलो करने से आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो हमारी वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।